हेलो एंड वेलकम गाइस, आपका स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब की रेस के अंदर। और आज मैं आपको एक्चुअली लेकर आया हूँ, तो हम शॉप पे लेकर आया हूँ एक्चुअली, नॉट दैट शॉप, एक्चुअली इट इज अ ट्रक। अब आप कंफ्यूज मत होना कि मैं आपको ट्रक पे लेकर आया हूँ शॉप पर, बिकॉज मैं तो हमेशा जाऊँगा कहीं भी खाना खाने कुछ, और एक्चुअली मैं आपको लेकर आया हूँ आगरा के बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ट्रक, दैट्स ट्रक। तो चलो पहले इनके ओनर से मिलते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ ट्रक के। Breeze from the heat waves stole my emotions. I left my doubts when I was swept by the ocean, and every pulse from the tide was a finish line. A wave race we were made to ride. You and I were first in line, and we took them by surprise. I was with you all the time. You may not realize, but I'm here. I hear you loud and clear when we get lost in our... पहले तो आप ट्रक देखो और मैं ओनर से बात करता हूँ। हेलो भैया, दिस इज रोहित फ्रॉम यूट्यूब की रेस। हाय रोहित, मैंने तुम्हारे वीडियोस बहुत देखे, मतलब बिजनेस फॉलो करता हूँ। लास्ट वीडियो तुम्हारा वो आप भूल गए होंगे, कोई बात नहीं। नहीं वो था ना, इसमें धुआं छोड़ रहे थे तुम लोग खा के, आइस वाला नाइट्रोजन वाला शेफ एट होम। हाँ, शेफ एट होम, वो वाला वीडियो मैंने तुम्हारा कल ही देखा था और आपको मजा आया? और मुझे बहुत अच्छा एक्चुअली लगा। मैं सबसे पहले जो मैंने इस ट्रक के बारे में देखा, पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन में ये है कि who is that? कोई सी She is my cousin. ओके, She is my sister. तो पहले तो कजन और सिस्टर से हम लोग मिल चुके हैं, और भैया तो इतने अच्छे हैं, हम तो मिल ही लिया ऑलरेडी। तो पहले तो हम आपका देखेंगे ट्रक, और आपने पहले बताइए आपने स्टार्टअप का सोचा कैसे? मैंने I was working with ITC. ओके, And before that I was in Oberoi. ओके, So 6 months I worked in ITC and Okay. 6 months in Oberoi and 9 months in ITC. ओके, लेकिन वहाँ पे ज़्यादा होटल में इज लाइक कंटिन्यूअस है काम वहाँ पे, मज़ा नहीं आता है। हो। और एक्चुअली में होम से बहुत अच्छा लगता है, अच्छा, तो फिर इसलिए मैंने अपने घर Me के as पास ही well. खोल लिया। और ये तो स्ट्रीट में देखते ही था, पहले से मैंने फिल्टर्स का प्लान किया खाना मुझे वो बैड पर्सन आता था, वो कितनी चीज़ें दिखाता था, बर्गर और सब कुछ। बट क्या अंदर भी हमें वो चीज़ मिलने वाली है? आप तो ये तो आप खुद से चल के देखना पड़ेगा। देख लो, आप जल्दी आओ और मैं आपको दिखाता हूँ ट्रक कैसा है पहले अंदर। ऑलराइट, तो Now- ये है ट्रक। दिस इज द होल ट्रक, प्लीज कम मैन एंड लुक एट द व्यू। कितना अच्छा एक्चुअली व्यू आ रहा है। ये क्या बना हुआ है जिसको हम जानते भी नहीं है, मैं इसको कुछ नेम नहीं दे सकता एक्चुअली। ये सब ऑल ग्राफिटी आर्ट से ही। जब मेरा ट्रक बन रहा था, एक्चुअली क्या था, मैं इसको लेके बहुत पैशनेट था। एक तो मेरे स्टार्टअप का ये फर्स्ट ट्रक था, मेरा प्लान है चेंज करने का, तो इसीलिए मेरे को जो एक्सप्रेस करना था वो मैंने यहीं पे किया है। एक्चुअली ये ग्राफिटी आर्ट मैं भी बना सकता हूँ अगर आप तो बेटर रहता। नेक्स्ट ट्रक में रोहित यूट्यूबर्स की रेस का लोगो बनाना है तुमको ट्रक है मेरे। ठीक है, तो मैं जरूर बना के जाऊंगा। बट थोड़ा सा हम इंटीरियर देखते हैं पहले, तो इंटीरियर में क्या है प्लीज आइए। विल स्टार्ट फ्रॉम हियर, ठीक है। ये तो अपना वर्किंग रेंज है यहाँ पे अपना, और वर्किंग रेंज में नीचे ओवन है मेरे पास इसमें। और मतलब एक तो बस मैंने ट्रक इसीलिए ऐसे बनवाया है कि जैसे एक 5 स्टार किचन होता है ना, उसमें जो इक्विपमेंट्स होते हैं वो सारे मेरे ट्रक में है। बट एसी नहीं है, गर्मी लग रही है मेरे को। वो वहाँ पे भी नहीं होता, वहाँ पे सिर्फ फ्रेश एयर वेंट होते हैं, वो हमारे पास भी फ्रेश एयर वेंट है। लेकिन ये एक्चुअली देर है, अगर आप फील कर पाते तो यहाँ पे आपको तो दिखता है। व्हील स्टार्ट है। यहाँ पे ओवन है, वर्किंग रेंज है मेरे पास, 2 फ्राइड्स है 5 लीटर के, ओके। और हॉट प्लेट है, और दिस इज द प्लेस, दिस इज द मास्टर प्लेस जहाँ पे हर चीज बन जाएगी एक्चुअली। दिस इज द थिंग। और ये एक्चुअली बहुत ज्यादा गर्म है। बहुत ज्यादा गर्म है। और मेरे पास बर्नर है, बेन मैरी है यहाँ पे। और ये बेन मैरी बेन क्या होती है? बेन मैरी बेसिकली ऐसा, ये जैसे आप होटल्स कैंटीन्स और मेसेज में जाओगे ना, तो वहाँ पे आपको खाना गर्म करने के लिए दे यूज दिस। उनकी टेबल में फिक्स होता है, आपने देखा होगा, जैसा उसके ऊपर कवर्ड रखा रहता है। जो पैन होता है होटल पैन, उसके अंदर खाना होता है और वो उसके ऊपर रखा रहता है, और इसमें अंदर वाटर होता है, वो गर्म होता रहता है कंटिन्यूसली, जो कि खाने गर्म रखता है। सॉर्ट ऑफ चाइनीज टाइप है, मैंने देखा होगा पर मेरे को नाम नहीं पता।
बट मैं आपको एक चीज बताऊंगा, इस यहाँ पर आकर मेरे को थोड़ा जंपिंग जैक सा लग रहा है और एक ट्रक एक्चुअली झूले की तरह झूल रहा है। दिस इज अ फूड ट्रक, तो आपको ये एक्सपीरियंस को मिलेगा ही मिलेगा। दीप यमन जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें बुलाया और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पे क्या बनेगा। हम लोग ट्रक पे पहुंचे हुए थे और यहाँ पे मिले हमें नन्हे बालक। नन्हे हो तुम लोग? क्या नाम है तुम्हारा? पुण्य। क्या खाने आते हो यहाँ पर? तुम इतने अच्छे मोमोज यहाँ के। तो यार ये लोग ट्रक पे आके मोमोज खा के आ रहे हैं, तो पहले मैं ये को बताओ, आपको मोमोज पे क्या अच्छा लगता है? इतना थिन क्रस्ट होता है उनका, लाइक फिलिंग टू मच इन स्टार्ट स्पीकिंग विथ मी इन इंग्लिश। भारत के देश का नौकर तूने अंग्रेजी बोल दी? नहीं भैया अंग्रेजी में बात करी मुझसे। ये अंग्रेजी सारे एक्चुअली दिस इज अ सॉर्ट ऑफ अ डिफरेंट काइंड ऑफ यूथ और आई प्राउड देम कि इन लोग आए और हमारे चैनल पे वो करा। तो गाइस तुम लोगों को क्या बोलना था आखिर के अंदर? डू सब्सक्राइब यूट्यूबर्स की रेस। तो जो सुना है आपको वो करके दिखाना है। नन्हे बालकों से आपको खुजवा दिया है और स्टीम मोमोज के यार सब कुछ ट्राई कर लो भैया। भैया कह रहे स्टीम मोमोज की मेरे को भी कर लो। आज ये लड़के कुछ और भी खाने वाले हैं पहली बार, और हमने अभी तक कुछ नहीं खाया, तो हम आपको कुछ खिलाने वाले हैं। भैया तुम्हें एक चीज़ और पूछ लूँ, भैया आपके बेस्ट सेलर्स क्या थे? हमारे पास बेस्ट सेलर्स में है, एक तो रैप में जाएंगे जाना है तो फिर वी हैव पनीर फ्रैंकी, पनीर वाला रैप है वो, ओके, और मशरूम रैप, वो भी बहुत काफ़ी टेस्टी है और बेस्ट क्या सेलर है। खिलाओगे आज आप? मैं आप लोग को आज पिज्ज़ा पफ खिलाऊंगा, पनीर फ्रैंकी खिलाऊंगा, ओके। एंड पिज्जा पफ मैकडोनल्ड को फेल करने वाला है, मैं तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। ऑब्वियसली वो फेल ही है। उनको उनका इंडियन वर्जन हमने निकाल दिया है, ओके, मेरे पास उनकी रेसिपी है और उनसे बढ़िया बना रहे हैं हम लोग। और एक बेस्ट सेलर में एक चीज़ और ऐड करूँगा मैं, मसाला बर्गर, और इतनी चीज़ें नहीं खा पाऊंगा मैं ऑनली वेट पुट ऑन करना चाहता। कोई बात नहीं, हम लोग कर सकते हैं, हम लोग हमारे पास यही तो बात है पूरी। तो गाइस इतना प्यारा माहौल है, आप ये देख सकते हो, मतलब इतनी शांत जगह है ना एक्चुअली। भैया होम से क्या, बट उन्होंने इतनी प्यारी चीज़ बोली है। मैं सच बोलूँगा, मैं तो दीवाना होने वाला हूँ और आप दिखा दो अंदर क्या क्या होने वाला है। तो डू सब्सक्राइब आवर चैनल यूट्यूबर्स की रेस। तब तक आपको अंदर लेके चलूँगा, दिखाऊंगा क्या क्या। चलो आने वाले हैं कुछ खास। क्या बनाओगे पहले आप खुद एक्चुअली शेयर हो? मेरा भी फेवरेट पनीर फ्रैंकी है, तो मैं आपको पनीर फ्रैंकी सबसे पहला देता हूँ। तो चलो तो शुरू करें। चलो मैं स्टार्ट आऊँ, आओ प्लीज, आप पहले देखो, मैं आप आ सकते हो, आप अंदर आना चाहो कि वॉन्ट, आप आ जाओ उधर, फिर यहाँ से कवर करूँ। कम हो प्योरली हाइजीन का यहाँ पे ख्याल रखा जाता है। जो पर्टिकुलरली पर्सन यहाँ पे काम कर रहे हैं, उन्होंने अपने शूज तक में वो कर रखा है। मैं ही गंदा इंसान हूँ जो इस ट्रक में ऐसे चढ़ चुका हूँ और आज मुझे भी होना पड़ा क्योंकि मुझे अब मेरे भैया को चढ़वा दिया, मैं क्या करता। सॉरी। बट ये अरेबिक आपने तो पीछे म्यूजिक चला रखा है ना, आप लोग नहीं सुन पा रहे होंगे, मैं हटा दूंगा एंड में, पर बहुत मस्त लग रहा है सच्ची। ओके, तो ये आप देख सकते हो फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारे पास बेस्ट चीज़ क्या है, ये प्योर मैदा नहीं है, प्योर फ्लावर नहीं है, ये इसमें व्हीट फ्लावर भी मिक्स है। तो ये सिर्फ मैदा नहीं है, ये आटा भी है, इसमें होल व्हीट फ्लावर है। अरे एट द एंड मैं एक चीज बताता हूँ, मुझे फ्लावर से कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे बटर लगा हुआ है और जो मेरी सेहत के लिए अच्छा है एक्चुअली, और ये आपके लिए है। मेरे लिए भी सही है। अब यहाँ पर आता हुआ क्या, पनीर। यस, नाउ वी हैव हियर इज द फिलिंग। ये हमारी ये होममेड पनीर सॉर्ट लग रहा है। यस, ये हमारा होममेड पनीर ही है। एक्चुअली में भी हम लोग होममेड ही करते हैं। आपने बनाया है, मम्मा ने बनाया है, ये बता दो। सीक्रेट है, वो नहीं बताऊंगा। भाई इतना पनीर डल चुका है तो ये कमाल बनने वाला है, सच बताऊंगा आपको। सिर्फ पनीर ही नहीं, इसमें बहुत सारी चीजें जाने वाली है अभी, तो स्टे ट्यून्ड। अब यही जो रैप था एक्चुअली पनीर ही डल के खत्म हो जाता है, अनियन डालेंगे क्या और भी सारी चीजें। अभी तो मैं तो देखना पसंद करूंगा क्या होने वाला है। बिल्कुल बिल्कुल, ऑफ कोर्स। और इस गर्मी के लिए, इस गर्मी में रहकर मैंने ये जो आपने भी सहा है एक्चुअली, ये वर्थ है, इतनी गर्मी बर्थ है इसके वर्थ है, सीरियसली वर्थ है इसके लिए। तो आ जाओ फिर, अब हम लोग इधर चलते हैं। ओके, अब आप ये हमारे वर्किंग टेबल पे आ चुके हैं हम लोग। ये डिलीशियस रोटी बोलूंगा मैं इसको। हाँ बिल्कुल, Tortillas ऑल सेम थिंग, बट we'll go with the roti.
इंडियन हो यार। यस, ये क्योंकि मेरा गलता हुआ पनीर आप क्लोजअप में देखो इसको। ओके, तो हो गया कंप्लीट। पास हो गया तो अनियन, ग्राउंड चॉप्ड अनियन। ओ, ये इस स्टाइल को क्या बोलते हैं? ये दिस इज फाइन चॉपिंग। फाइन तो नहीं है ये, फाइन तो नहीं है, ये बॉय स्टाइल है, आप ये समझो बॉय स्टाइल है। एक्चुअली मेरे ट्रक का नाम है थग ट्रक, सो इट्स थग लाइफ। स्टाइल का मतलब ही क्या था? पर ये जो चीज यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं ना, वो ठगी है एक्चुअली, बिंदास एकदम। ये डला हुआ मेयो, एंड एट द एंड सबसे दुनिया की सबसे बढ़िया कैचअप डलती है, दुनिया की सबसे बढ़िया। और ये फ्रेश और फ्रेश फ्रॉम द ऑन। ये लो भाई, बेटा प्लेट दो, लाओ वन प्लेट फास्ट बॉय, बस ओके जवाब में। बेटा लो, रेडी करो थोड़ा थोड़ा। एक टू कैचअप भी आती है। ये हाँ कम मैं आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड। 10 लाइट को दे रहा हूँ, नहीं इसको डाउन। देखो ये बेस्ट चीज़ है, ये हमारे शेजवान सॉस है, सबसे स्पाइसी सॉस है हमारे पास ये। और ये होममेड हमारी ग्रीन चिली एंड कोरिएंडर चटनी है। अगर मैं ये खा गया ना तो मतलब मैं जीत गया। हाँ, और ये ऐसी चटनी है क्योंकि लोग हमारे पास भले कभी ऐसा होता है ना, मेरे रेगुलर कस्टमर्स हैं वो खाना ही नहीं लेने आते, कभी सिर्फ चटनी लेने आते हैं कि भैया मेरे घर पे आलू के पराठे बन रहे हैं, मुझे चटनी दे दो। तो मेरे को भी आज पैक चाहिए। मम्मी से बोलूँ आलू के पराठे बनाया, वैसे भी सैटरडे आज। ओके, आज मेरी चटनी के साथ मम्मी के आलू के पराठे, और मैं पहले से खाता हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेंडर है, और सच्ची वो चटनी बहुत ज़्यादा स्पाइसी है, एक्चुअली बहुत ज़्यादा स्पाइसी है। फुल मज़ा आने वाला है, इतने सारा का प्यार मिला भैया की तरफ से, और आप लोग इस चीज़ को एंजॉय करोगे। और मेरे मुंह में तो अभी भी पनीर रैप ही चल रहा है, बहुत ज़्यादा टेस्टी है, सच्ची बहुत ज़्यादा टेस्टी। डू ट्राई इट। उस टाइम में जैसे ग्रो कर जाओगे फिर पीछे छूट जाएंगे। बिल्कुल सही बात है, पर जो जिसके रिश्ते बने हुए हैं उनसे हमेशा बने मुझे रहेंगे। भी अच्छा लगता है, मैंने भी पता है स्कूटर करा था, मेरे को सपोर्ट नहीं कर रहा था, मेरे व्यवहार यही लाइन में आऊँगा, यही लाइन में आऊँगा। ये start- आ चुकी है ये लाइन ऑलरेडी। तो बात ये है कि मतलब अगर आप इन चीज़ों में लग जाओ तो मतलब आप ही होते हो जो संभाल सकते हो। और हाल फिलहाल इस भैया की स्मार्टी फोटो देख लो आप। और एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा, बहुत प्यार मिलेगा ओनर से। सबसे ज़्यादा खाने में तभी मज़ा आता है जब मम्मी खुश हो। अब जब ओनर ही इतना प्यारा बंदा है तो आपको आना चाहिए ही चाहिए। और बेसिकली मैं सच बताऊंगा, टेस्ट भी बहुत अच्छा है, तो प्लीज़ आइए यार, प्लीज़ विजिट थग ट्रक। थग ट्रक की एक तेरा स्टाइल है ना। What about us? ओ गाइस, मैंने these people are YouTubers की रेस, and he is Rohit and the guy behind the camera is Zubair, and these two guys are ultimate। मुझे लग नहीं रहा था कि इतना कूल और इतना इजी हो जाएगा, यहाँ लोग आएंगे। मेरे को लगा था सब जैसे मेरे पास आते रहते हैं लोग, तो मुझे लगा था दे वुड बी सेम लाइक उन लोगों की तरह ही होंगे ये लोग भी, लेकिन मुझे नहीं पता था इतने अच्छे ब्लॉगर्स भी अपने पास। और ये लोग, इन लोग के ब्लॉग को प्लीज़ फॉलो कीजिए, यूट्यूब की रेस, उसमें इतने सारी वीडियोज़ हैं, इतनी अच्छी चीज़ें इन लोगों ने कवर कर रखी है ना। प्लीज़ इन लोग को फॉलो करो, क्योंकि दे आर द अपकमिंग यूट्यूब स्टार्स। हाँ, आई एम टेलिंग यू। ये मैंने जान, ये इन्होंने नेचुरल बोला, ये मत समझना मैंने फिक्स करा नहीं, है। इन्होंने कुछ नहीं बताया था। थैंक यू भैया, बहुत These अच्छा guys are view है, amazing. बहुत अच्छा व्यू है। मैं हमेशा मिलने आता रहूँगा। Of course, man. और लव यू। विजिट थग ट्रक। Attract people. अब आ जाओ, मैंने जो आपको बोला था तो स्पेशल डिशेस दिखा देता हूँ। भैया बना रहे हैं अब आप लोगों के लिए ये है मेरे बेस्ट सेलर में से एक पिज्जा पाव। बहुत छोटा सा है, प्यारा सा है। ये अगर आप कर ही रहे हो तो दोनों चीज़ दिखाते हो। ये सब कुछ है, ये हेवीएस्ट आइटम है मेरे ट्रक का। किसी को खाना नहीं खाना है, एक आदमी के लिए मील चाहिए, आप एक कुलचा ले लो, इट्स डन।
हो गया। मैं नहीं होऊंगा लेकिन डन, मैं नहीं होऊंगा। मैं भी नहीं होता। झूठ बोल रहे हैं देखो। लेकिन पतले लोग हो जाते आप हैं। पतले लोग हो जाते हैं ना। अच्छा चलो, दिस इज अ पिज्जा पफ, ओ स्टीमिंग हॉट। प्यारा सा लग रहा है, इसमें स्टफिंग नीचे गिर रहा है एक्चुअली। हाँ, एक्चुअली में क्या ना, इसकी स्टफिंग जो है, इसमें स्टफिंग में बहुत सारी चीजें हैं। पिज्जा क्या? सॉस है, मोज़रेला है, पनीर है, कॉर्न है, और एक सीक्रेट है वो मैं नहीं बताऊंगा। बता दो अब तो बता दो, अब तो स्माइल आ गई, अब तो बता ही दो। एक्चुअली हम लोग होममेड सॉस बनाते हैं, हैरिसा सॉस। तो इसमें हैरिसा सॉस डालते हैं हम लोग, जो कि मैकडॉनल्ड्स की भी रेसिपी है। मैकडॉनल्ड्स भी हैरिसा सॉस डालता है, उनके टाकोज में हैरिसा सॉस ही होता है। तो हमको मुझे पता है कि डालते हैं हम लोग, तो इसलिए मैंने भी नेक्स्ट वीडियो में हैरिसा सॉस ही बना के दिखा दूंगा आपको। हाल फिलहाल मैं ये ट्राई करता हूँ। ये लो आपको तो ये लग गया हमारा पिज्जा, खा लो। बहुत ज्यादा क्रंची एक्चुअली। विजिट और मैं खाता हूँ, मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ख्याल रखना, जय हिंद।